हाय दोस्तों। आपका वॉशिंग मशीन बिल्कुल परफेक्ट है, पर उसमें से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। आपने अपने मैकेनिक को भी दिखा लिया तो भी कुछ वैसा खास फ़र्क नहीं पड़ रहा उसके साउंड को। बहुत ज़्यादा साउंड करता है या आपको वो साउंड बहुत अनोइंग लगता है, तो उसका सॉल्यूशन शायद मुझे मिल गया है। मैंने यहाँ पे जब सैमसंग का फ्रिज लिया तो मैं इसका मैनुअल पढ़ रही थी, तो उसका मैनुअल पढ़ते पढ़ते मुझे एक बात पता चली, और अगर इस बात को इस पॉइंट को अगर हम अपनाते हैं तो हो सकता है जो हमारे वॉशिंग मशीन में नॉइज़ का इशू हो रहा है वो भी सॉल्व हो जाए। यहाँ पे एक पॉइंट है, वो काफ़ी स्पेशल पॉइंट है। उस चीज़ को अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ये बात पता होगी। यहाँ पे लिखा है डू नॉट यूज़ स्टैंड टू अवॉइड नॉइज़ एंड लेवलिंग इशू। मतलब कि शोर और लेवलिंग की समस्या से बचने के लिए स्टैंड का उपयोग ना करें। यानी कि स्टैंड लगाने से फ्रिज हो या वॉशिंग मशीन, उसमें से बहुत ज़्यादा साउंड आने लगता है, नॉइज़ आने लगता है। तो अगर आप स्टैंड हटा देंगे अपने वॉशिंग मशीन से या फ्रिज से, तो फिर जो नॉइज़ की समस्या है, एक्स्ट्रा नॉइज़ की, वो सॉल्व हो जाएगी।